الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اور عزیز ساتھیوں اگر آج سے ہم 1450 سال پہلے نظر دوڑائیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث کیے جانے سے پہلے تک کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ انسانیت انتہائی ظلم و بربریت کا شکار تھی. ظالم کا ظلم بڑھتا جا رہا تھا اور مظلوم اس ظلم کو برداشت کرتا جا رہا تھا. غریب غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا تھا اور مالدار مالدار سے مالدار تر ہوتا چلا جا رہا تھا. ایک عجیب کشمکش کا عالم تھا. شراب ان کی گھٹیوں میں پڑی ہوئی تھی. زنا اس زمانے میں بہت زیادہ عام تھا. چوری بہت زیادہ عام تھی. ڈکیٹی عام تھی. عیاشی عام تھی. بیٹیوں کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے تھے. بیویاں ان کے حقوق سے محروم رہتی تھیں. غرض یہ کہ عورت پر ہر طرف سے ظلم کے شکنجے کشے جا چکے تھے اور ایسے ہی مظلوموں کی کوئی آنے سننے والا نہیں تھا. انسانیت تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی تھی. جس کو قرآن کریم نے اپنے انداز میں یوں بیان فرمایا ہے کہ وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا کہ تم جہنم کے گڑھے تک اتنے قریب پہنچ چکے تھے کہ اگر ایک قدم بھی آگے بڑھاتے تو جہنم کے گڑھوں کے اندر گر جاتے. لیکن اللہ نے تم پر احسان فرمایا اور تم کو اپنے نبی کے ذریعے جہنم کے گڑھوں میں گرنے سے بچایا. انتہائی استبداد اور ظلم کا ماحول چل رہا تھا. لوگ ایک دوسرے کے غلام بنائے جاتے تھے. بچیوں کو زندہ زمین میں دفن کر دیا جاتا تھا. کسی کے شوہر کا انتقال ہو جاتا تو اس کی بیوی کو بھی زندہ اس کے ساتھ جلا دیا جاتا تھا. یہ صورتحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بجائے جانے سے پہلے تک کی تھی. یہاں تک کہ حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ عرب کے جو نوجوان تھے اور باش لڑکے ہوتے تھے وہ کہیں پکنک منانے جاتے تھے, کہیں پارٹی منانے جاتے تو اپنے ساتھ کسی غریب غلام کو لے کر چلے جاتے
जो किसी काम का नहीं होता, जो दिखने में बिल्कुल काला कलौटा होता और इंतहाई गरीब होता, ऐसे शख्स को, ऐसे गुलाम को अपने साथ वो पिकनिक में लेकर जाते और वहाँ पहुँचने के बाद उस गुलाम को लकड़ियों से बांध दिया जाता था, उसके पीठ से लकड़ियाँ बांधी जाती और फिर रस्सियों से उसको बांधकर दो लकड़ियाँ ज़मीन में नसब की जाती थी और फिर उसको उस आड़ी लकड़ी से बांध कर टांग दिया जाता था और नीचे से आग जलाई जाती थी। और ये नौजवान अवकाश अरब के जो हुआ करते थे, ये शराब पीते थे, नशा करते थे, जुआ खेलते थे, सट्टेबाजी करते थे और फिर वो जो आग लगती थी, उस आग की तपिश की वजह से वो जो गुलाम होता था वो जलता था, भुनता था और उसके अंगारों की वजह से, तकलीफ की वजह से वो चिल्लाता था, कराहता था। उसका वो चिल्लाना, उसका वो आवाज़ें निकालना इन लोगों के लिए म्यूज़िक का काम देता था। गोया कि जैसे आज के दौर में लोग, नौजवान बच्चे नाचते हैं, डांस करते हैं, कोई गाना लगाया जाता है, तो उस दौर का जो नाचना और गाना था वो इस तरीके का हुआ करता था कि उसको आग के अंगारों पर भुना जा रहा है और उसकी तपिश और उसकी तकालीफ की वजह से जो चिल्ला रहा है और चीख रहा है, वो काम उनके लिए नगमे और सुर का काम दे रहा था, उसकी आवाज़। यहाँ तक इंसानियत गिर चुकी थी और मिट चुकी थी। अल्लाह को इस उम्मत पर रहम आया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने तक के जो वक्फा दरमियान का गुजरा है, इसको ज़माने फ़तरत कहते हैं कि जिसमें कोई नबी नहीं भेजा गया, तकरीबन 612 साल का ज़माना था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने तक। उम्मत वही की बरकात से महरूम थी, उम्मत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के अहकाम के लाने से महरूम थी। आप खुद अंदाज़ा लगाए स्कूल्स के अंदर या फिर किसी मदरसे के अंदर पीरियड होता है 40 मिनट का, आधे घंटे का, एक उस्ताद का वक्त ख़त्म होने के बाद दूसरा उस्ताद आता है, ये चला जाए फिर वो आता है, तो आपने देखा होगा अगर आप स्कूल का दौर देखे हो तो एक टीचर जाने के बाद दूसरा टीचर आने के लिए कभी कभार 5-10 मिनट लग जाते हैं, वक्फा हो जाता है। उस 5-10 मिनट के वक्फे के अंदर क्लास की वो सूरत हाल हो जाती है कि वो उसको मार रहा है, कोई उसकी कापी फाड़ रहा है, कोई उसकी पेन तोड़ रहा है, कोई उसको पेंसिल फेंक कर मार रहा है, ये क्लास की सूरत हाल होती है। क्यों? क्योंकि कोई उस्ताद यहाँ नहीं है, इनका कोई रहबर नहीं है, इनका कोई रहनुमा नहीं है। तो एक 5-10 मिनट के वक्फे में, जिसे ज़माने फतरत कहा जाएगा कि जिसमें कोई उस्ताद नहीं आया हो, एक क्लास की ये सूरत हाल हो रही है, तो इस सारी दुनिया की जो सूरत हाल है कि जो 612 साल का ज़माना खाली गुजर रहा है, जिसमें ना कोई नबी आ रहा है ना कोई रसूल आ रहा है, तो अंदाज़ा लगाए उस वक्त उम्मत की क्या सूरत हाल थी और इंसानियत तबाही के किन दहानों तक पहुंच चुकी थी होगी। आपको तारीख उठाकर देखें, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने से पहले की उम्मत के क्या हालात थे। ऐसे हालात के अंदर ज़रूरत तो इस बात की थी कि अल्लाह कोई जिना की मरम्मत पर कुरान करीम की आयत को उतार देते, तकाज़ा तो इस बात का था कि पर्दे के अहकाम के मुतालिक कोई कुरान की आयत उतरती, और तकाज़ा तो इस बात का था कि दावत के मुतालिक कोई कुरान करीम की आयत उतरती, तकाज़ा तो इस बात का था कि शराब की हरमत के मुतालिक कुरान करीम की कोई आयत अल्लाह उतारते, और ज़रूरत इस बात की महसूस की जा रही थी कि चोरी और डकैती और अय्याशी और फहाशी और मक्कार तमाम तर गुनाहों और जराइम को मद्देनज़र रखते कुरान करीम की कोई आयत उतरती, लेकिन इन तमाम गुनाहों को और इन तमाम जराइम को अल्लाह तबारक व तआला ने बालाए ताक उठा कर रखा, और उस वक्त
सबसे पहली जो आयत उतर रही थी कुरान करीम की, सबसे पहला जो कुरान करीम का हुक्म आ रहा था वो ये था कि इक्रा बिस्मि रब्बिकल लजी खलक खलकल इंसान मिन अलक इक्रा व रब्बुकल अकरम अल्लजी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। सबसे पहली आयतें उतरने वाली ये है। ये वो पांच आयतें कुरान करीम की कि जिसने मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बना दिया। ये वो पांच आयतें हैं। कुरान कह रहा है कि ऐसे जहालत के दौर के अंदर, शराब का दौर आम है, चोरी का दौर आम है, जिना का दौर चल रहा है, डकैती का दौर चल रहा है, माँ बाप के हुकूक तोड़े जा रहे हैं, बीवियों को जिंदा जला दिया जा रहा है, बच्चियों को जिंदा जमीन में दरबोर कर दिया जा रहा है, लेकिन ऐसे माहौल में कुरान इन सब गुनाहों को रोकने के बजाय उतर रहा है कि इकरा पढ़ो, इकरा पढ़ो। और क्या पढ़ो, कुरान ने इसकी वजाहत नहीं की। क्या पढ़ो, कुरान ने नहीं वजाहत की इसकी। जाब्ता है अरबी का, जबान का, अंग्रेजी का भी जाब्ता होता है। हर जबानों के अपने उसूल और जवाबित होते हैं कि पहले फेल आता है, फिर फाइल आता है, फिर मफ़ऊल आता है, कि पहले वर्ब आता है, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर ऑब्जेक्ट आता है, कि काम करना है, करने वाला कौन है और क्या करना है वो बताया जाता है कि तुमको एक काम करना है, जिस काम को करना है उसे मफ़ऊल कहते हैं, उसे ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो यहाँ कुरान खामोश है। कुरान कह रहा है कि ये पढ़ो, पढ़ो क्या, पढ़ो हदीस, पढ़ो कुरान, पढ़ो फिक्र, पढ़ो क्या, पढ़ो। यहाँ कुरान ने खामोशी इख्तियार की। तो मुफस्सिरीन कहते हैं कि कुरान के यहाँ खामोश होने की वजह है, और उसका मतलब ये है कि इक्रा जमीअल मखलूकात, पढ़ो सारी कायनात का इल्म, पढ़ो सारी कायनात का इल्म, पढ़ो तुम साइंस पढ़ो, तुम टेक्नोलॉजी का इल्म हासिल करो, तुम तारीख पढ़ो, शहरियत पढ़ो, इसके साथ साथ कुरान पढ़ो, हदीस पढ़ो, फिक्र पढ़ो। आप अपने बच्चों को डॉक्टर बनाएं, कोई बुरी बात नहीं है। आप अपने बच्चों को टीचर बनाएं, कोई बुरी बात नहीं है। आप अपने बच्चों को इंजीनियर बनाएं, कोई बुरी बात नहीं। दुनिया का कोई भी बड़े से बड़ा आलिम आपको इस बात से नहीं रोकेगा कि आप अपने बच्चे को टीचर ना बनाएं, डॉक्टर ना बनाएं, इंजीनियर ना बनाएं, फिलासफर ना बनाएं। आप अपने बच्चों को दुनिया की जितनी डिग्रियां हो सकती सारी तालीमात से आरास्ता और पैरास्ता कराएं। उस कुरान करीम मुफस्सिरीन कह रहे हैं कि आप पढ़ाएं अपने बच्चों को, इंजीनियर बनाएं, डॉक्टर बनाएं, टीचर बनाएं, लेक्चरर बनाएं, और जितने रन इंग्लिश में आ सकते अंग्रेजी जबान के सब कुछ पढ़ाएं। लेकिन याद रखो, अल्लाह को और अपनी हकीकत को ना भूलो, अल्लाह को और अपनी हकीकत को ना भूलो। इक्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, अपने बच्चों को दुनिया की तमाम तालीमात पढ़ाओ लेकिन अपने रब के नाम से पढ़ाओ। बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, पहले उस बच्चे को बताओ कि तेरा पैदा करने वाला कौन है, तेरा पैदा करने वाला कौन है, तुझको रोजी कौन देता है, तुझको जिंदगी कौन देता है, मौत की घाटियों में कौन ढकेलता है। पहले अपने बच्चों के दिलों के अंदर तौहीद को पिलाओ, और तौहीद को ऐसा घोल कर उनके दिलों में और दिमागों के अंदर रचाओ और बसाओ कि फिर दुनिया की फिरका परस्त ताकतें चाहे कितनी कोशिशें कर ले, इनके दिलों से ईमान को निकालने की और यकीन को खींचने की उनकी कोशिशें नाकाम हो जाए। पहले इनके बच्चों को, अपने बच्चों को ये बताए कि आसमान का बनाने वाला अल्लाह है, जमीन का फैलाने वाला अल्लाह है, पहाड़ों को नसब करने वाला अल्लाह है, समंदरों को तलातुम देने वाला अल्लाह है, हवाओं का चलाने वाला अल्लाह है, जिंदगियों का देने वाला अल्लाह है, मौत का देने वाला अल्लाह है, इज्जत के नक्शों में रखकर जलील करने वाला अल्लाह है, जिल्लत के नक्शों में रखकर इज्जतों के बुलंद मीनारों पर बिठाने वाला अल्लाह है। पहले ये बात अपने बच्चों को पढ़ाओ, फिर जब बच्चा अपने रब के नाम से पढ़ेगा, अपने रब के नाम से पढ़ेगा, तो वो जिस शोबे के अंदर होगा, वो जहाँ कहीं भी होगा, वहाँ वो इस पैगाम को बुलंद करने वाला बनेगा, वो इस दीन की इशाअत करेगा। वो डॉक्टर होगा तो डॉक्टर की भेष में वो अपने सीने के अंदर कोई भेड़िए का दिल नहीं लिए बैठा होगा कि जाओ फला टेस्ट करके आओ, ये टेस्ट करके आओ, बल्कि वो कौम का खादिम बनेगा।
और मखलूक का आगे बनकर जिंदगी गुजारेगा, वो इंजीनियर होगा, वो टीचर होगा, वो लेक्चरर होगा, वो प्रोफेसर होगा, वो जहाँ कहीं भी होगा वो इस दीन के साथ चलने वाला बनेगा और इस दीन को फैलाने वाला बनेगा। तो सबसे बड़ी बुनियादी शर्त है कि अपने बच्चों को पढ़ाए, अपने रब के नाम से पढ़ाए। पहले अपने बच्चों को बताए कि तुम्हारा खालिक कौन है, तुम्हारा मालिक कौन है, तुम्हारा कुरान क्या कहता है, नबी की हदीस क्या कहती है, नबी की जिंदगियों को पढ़ाए। हजरत आयशा, फातिमा और हजरत जवेरिया, इन हजरत की जिंदगी को पढ़ाए, अपने बच्चों को पढ़ाए। मेरे अजीज साथियों, आज इस वक्त हम तालीम के नाम पर, इस वक्त तालीम के नाम पर हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि सारी दुनिया के अंदर जो तालीमी बेदारी की मुहिम चल रही है, तालीमी बेदारी की जो मुहिम चल रही है सारी दुनिया के मवाली के अंदर कि बच्चों को पढ़ाओ, पढ़ाना चाहिए, लिखाना चाहिए। पढ़ा लिखा गरीब अच्छा है, किसी ने कहा था कि तरक्की चाहते हो तो पढ़ाओ अपने बच्चों को, तरक्की चाहते हो तो पढ़ाओ अपने बच्चों को। पढ़ा लिखा गरीब अच्छा है दौलतमंद जाहिल से, पढ़ा लिखा गरीब अच्छा है दौलतमंद जाहिल से। लेकिन इस वक्त जो कोशिशें हो रही हैं सारी दुनिया के अंदर पढ़ाने की और एजुकेशन सिस्टम की आगे बढ़ाने की बच्चों को, एक सारी तालीमात का जो सहरा एक शख्स के सर पर जाता है, एक शख्स के सर पर, लॉर्ड थॉमस मैकाले जो बरतानिया की पार्लियामेंट का मेंबर था, मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट बरतानिया था, वो हिंदुस्तान आज़ाद होने से पहले की बात है, हिंदुस्तान की आज़ादी से पहले की बात है, हिंदुस्तान की आज़ादी से पहले बरतानिया की पार्लियामेंट के अंदर उसने कसम खाई थी कि मैं हिंदुस्तान जा रहा हूँ। और याद रखना, हिंदुस्तान में एक तालीमी निज़ाम को कायम करने के लिए जा रहा हूँ, और कुरान को उसने हाथ में उठाया था और कुरान करीम को हाथ में उठाकर उसने यूँ कसम खाई थी कि मैं कसम खाकर कहता हूँ मैं उस मुल्क के वाशिंदों की तरफ जा रहा हूँ, मैं इस किताब को वहाँ मिटाने के लिए जा रहा हूँ, वहाँ मैं एक ऐसा तालीमी निज़ाम कायम करूँगा और एक ऐसा एजुकेशन सिस्टम वहाँ पर मैं लगाऊँगा कि वहाँ के पढ़ने वाले हिंदू मज़हब के बच्चे वो ख़ानदानी तो हिंदू होंगे, सिख मज़हब के बच्चे वो ख़ानदानी तो सिख होंगे, और ऐसे ही मुसलमान मज़हब के बच्चे वो ख़ानदानी मुसलमान होंगे, लेकिन ज़हनी एतबार से और फितरी एतबार से वो कब का यहूदी और ईसाई बन चुके होंगे। ये जो तालीमी निज़ाम लाया है ना, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, बड़ा मज़ा आता है पढ़ने वालों को भी, माँ बाप भी खुश होते हैं, बच्चा भी खुश हो रहा है, माँ भी खुश हो रही है, खानदान खुश हो रहा है कि ओहो मेरा बच्चा अंग्रेजी पढ़ रहा है, इंग्लिश पढ़ रहा है, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट। ये उसकी पॉलिसी थी लॉर्ड थॉमस मैकाले की कि इस तौर पर एक तालीमी निज़ाम बनाया जाए कि अब जो जंग होगी वो तलवार की तलवार से जंग नहीं होगी, आज जो जंगें हो रही हो तलवार की तलवार से नहीं होगी, ना तोप की तोप से होगी, ना बंदूक की बंदूक से होगी, अब जो जंग शुरू होगी वो जहनियत के एतबार से होगी, वो तालीम के एतबार से होगी, वो मजहब की मजहब के एतबार से होगी कि इनके बच्चे अपने बच्चे होंगे, ये खानदानी मुसलमान होंगे, वोटर लिस्ट में इनका नाम मुसलमान लिखा जाएगा, फहरिस्त में मुसलमान होंगे, लेकिन जहनी तौर पर ये अंग्रेज बन चुके होंगे। और कॉन्वेंट के स्कूल की क्या बात करते हैं, खुद हमारे CBSE पैटर्न के जो स्कूल होते हैं, मुसलमानों के जो खोले हुए स्कूल है, इनकी सूरत हाल है, आंखों की सूरत हाल है, हमने खुद अपनी आंखों से देखा होगा, आपने खुद अपनी आंखों से देखा है, वो स्कूल जहाँ के स्कूल्स का नाम होता है फातिमा स्कूल, हजरत आयशा स्कूल, कि अरबी और अंग्रेजी दोनों तालीम यहाँ पढ़ाई जाती है, उन स्कूलों की सूरत हाल होती है कि जहाँ एनिमल टेस्ट होते हैं, जहाँ वहाँ के उनके जो प्रोग्राम्स होते हैं आप जाकर देखें कि वहाँ हमारे मुसलमान बच्चे और बच्चियाँ नाच रहे होते हैं और डांस कर रहे होते हैं, ये मुसलमान स्कूल की सूरत है, मुसलमानों के नाम पर कायम किए गए वहाँ की सूरत है कि वहाँ नाचना और डांस करना सिखाया जा रहा है। ये सब, ये सारा का सारा जिम्मेदार वही है लॉर्ड थॉमस मैकाले।
इसने यही सोच कर आया था। और अल्लाह जज़ाए खैर दे उस वक्त के उलमाए किराम को, हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई, हजरत मौलाना महमूदुर हसन देवबंदी और हजरत मौलाना कासिम नानोती, उस जमाने के जो अकाबिर उलमाए किराम थे, वो लोग समझ चुके थे कि अब जंग तलवार की तलवार से नहीं होने वाली, बल्कि अब जंग का जो मैदान है वो बदल चुका है, जंग का जो तरीक़ेकार है वो बदल चुका है। बाकी जो हमारे मुकाबले में आ रहा है वो तलवार लेकर नहीं, वो बंदूक लेकर नहीं, वो तोप के कहानी लेकर नहीं आ रहा है, बल्कि वादी जो इस वक्त आया है वो तालीमी निज़ाम के जरिए हमारे घरों में घुसना चाहता है। और इस वक्त भी अभी जो मौजूदा सूरत हाल है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई है, बड़ी खतरनाक पॉलिसी बनाई गई, आप सब बखूबी जानते हैं, और यही 2023 के अंदर इसको नाफिज किया जाना है, और सारे मंसूबे बन चुके हैं, और हमें जो ख्वाब खरगोश सो रहे हैं आराम से भी, गफलत की नींद में पड़े हुए। मेरे अजीज साथियों, दुश्मन जो है बड़ा चालाक होता है, बड़ा शातिर है। ये नहीं हमारे जैसा कि दो रकात नमाज पढ़ के जिब्राइल का इंतजार करने वाला कि नहीं अल्लाह की मदद आ जाए, हम दुआ करें बारिशें बरस जाए, हम दुआ करें दुश्मनों को खातिमा हो जाए, ये ऐसा नहीं सोचता है। दुश्मन 50 साल, 60 साल, 100 साल, 200 साल आगे के सोचता है। अंग्रेज जो आए थे हिंदुस्तान के अंदर, ये नहीं कि भाई आज ही हुकूमत कर लेंगे, 100 साल मेहनत की, 50 साल मेहनत की, 200 साल यहाँ रहे, मेहनतें की थी। ये हमारा मिजाज है कि हम आज दुआएं करें अल्लाह की रहमतें उतर जाए, आज दुआएं करें आसमान से जिब्राइल मदद लेकर उतर जाए, ये हम सोचते हैं। नहीं, दुश्मन की पॉलिसी, दुश्मन ये सोचता है कि इनके बच्चों पर मेहनत करें, ये बूढ़े तो जाने वाले हैं, ये नौजवान जिनकी उम्र 50 साल है, 60 साल है, 40 साल है, 70 साल है, इनको टारगेट ना बनाया जाए, ये तो खत्म होने ही वाले हैं। टारगेट जो बनाया जाए, नशाना जो बनाया जाए, इनके बच्चों को बनाया जाए, इनके बच्चों के दिमागों के अंदर वो जहर घोल दिया जाए कि बच्चे नाम के तो मुसलमान रहे लेकिन काम के एतबार से, कल्चर के एतबार से, तहजीब के एतबार से, तमद्दुन के एतबार से, सकाफत के एतबार से ये अंग्रेज़ बन जाए, ईसाई बन जाए और यहूदी बन जाए। यहाँ कोशिशें की जा रही हैं और कोई किसी को छुटकारा नहीं, कोई ये नहीं कह सकते कि भाई हम अपने बच्चों को अंग्रेजी स्कूल में नहीं पढ़ाएंगे और कॉन्वेंट के स्कूल में नहीं पढ़ाएंगे। ऐसा निज़ाम बनाया गया है कि आपको अपने बच्चों को स्कूल में पढ़ाना लाजमी होगा, और फिर यहाँ जो टीचर्स हजरात होंगे, जो पढ़ाने वाला तबका है, वो बाज़ाब्ता सेंट्रल हुकूमत की जानिब से ट्रेन याफ्ता होंगे, यानी उनको सिखा कर भेजा जाएगा, बाज़ाब्ता सिखाए वाले होंगे कि इनको क्या पढ़ाना है और क्या नहीं पढ़ाना है। आपके स्कूल्स में जो निसाब बनाया जा चुका है, जो नाफिज किया जाने वाला है, इतना खतरनाक है कि हमारे बच्चे मुसलमान तो हो रहे होंगे लेकिन अंदरूनी एतबार से जब वो बालिग हो जाएंगे या बड़े हो जाएंगे, वहाँ जाकर वो ईसाई और यहूदी बन जाएंगे और फिर इस्लाम की तालीमात को भूल जाएंगे। और हर बच्चे को पढ़ना है स्कूल में, जो तालीम माहिर तालीम लोग हैं वो बता रहे हैं कि कुछ फवाइद भी इसके अंदर है। तालीमी जो पॉलिसी नहीं लाई गई है, इसके अंदर बहुत सारे फवाइद हैं लेकिन इसके साथ साथ ज़्यादा नुकसान भी है। जैसे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शराब के बारे में पूछा गया था कि वयसअलूनक अनिल ख़म्र वल मैसिर, के शराब और नशा और जुआ और सट्टा जो है इसके बारे में आप क्या कहते हैं, तो आपको फरमाया गया कि कुल फीहिमा इस्मुल कबीर, ए नबी जी आप कह दीजिए कि इसमें बड़ा गुनाह है, इसके अंदर नफा भी है और नुकसान भी ज़्यादा है। शराब और जुए के अंदर नफा जाहिर है लेकिन नुकसान भी इसके साथ साथ है। ऐसी नई जो तालीमी पॉलिसी लाई गई है हमारे स्कूल्स के अंदर, फिर चाहे वो गवर्नमेंट के एतबार से चलते हो या प्राइवेट इदारे चलते हो, हर स्कूल को उस तालीमी निसाब को कबूल करना ही होगा। बगैर उस तालीमी निसाब को कबूल किए कि कोई चारेकार नहीं है, तो हम क्या करना है, हमें क्या करना है इस वक्त, हम क्या करेंगे, अपने बच्चों के ईमान को कैसे बचाएंगे। तो इसके लिए मेरे अजीज साथियों, ज़रूरत है मकातिब दीनिया की। मदारिस की तालीम वो अपनी जगह मुसल्लम है लेकिन उससे ज़्यादा जो फर्ज़ियत का दर्जा रखती है वो मकातिब की तालीम है। मदारिस से ज़्यादा अहमियत के हामिल अगर कोई तालीम है तो इस वक्त मकातिब है कि जाए आपका बच्चा सुबह 7 बजे से लेकर 12 बजे तक और 12 बजे से लेकर 8 बजे तक, 1 बजे तक वो स्कूल में पढ़े,
लेकिन दिन में आकर सुबह का वक्त खाली हो तो मकतब में आए, दो घंटे मकतब में दे दे, दोपहर के दो घंटे मकतब में दे दे, शाम के दो घंटे मकतब में दे दे, उसको पढ़ाया जाए कि बेटा तेरा नाम अल्लाह है, तुझको पैदा करने वाला, तुझको मारने वाला, रोजी का देने वाला, बारिश का बरसाने वाला, हवाओं का चलाने वाला, एक अकेला मालिक अल्लाह है, वही खालिक है जिसने सारी दुनिया को पैदा किया, वही खालिक है जो सारी दुनिया को और कायनात को लपेट कर रख देगा। अपने बच्चों की तौहीद पर डाके डाले जा रहे हैं, तो लिहाजा जरूरत इस बात की इस वक्त जो शदीद तकाजा है कि हर हर मस्जिद के अंदर बाज़ाब्ता मुनज़्ज़म मकातिब का क़याम अमल में लाया जाए। मस्जिद मस्जिद, घर घर, जहाँ जाओ जहाँ जाओ, जहाँ जिस वक्त आपको मौका मिले कोई ना कोई मकतब क़ायम कर दिया जाए। मस्जिदों के अंदर तालीम हो रही है, घरों में तालीम हो रही है, बड़ी अच्छी बात है, और ज़्यादा की ज़रूरत है। और बाज़ाब्ता मेहनतों के साथ मुनज़्ज़म अंदाज में मकातिब को चलाया जाए, क्योंकि बातिल जिस कोशिश के साथ और जिस पावर के साथ आ रहा है उसी ताकत के साथ हमें बातिल का मुकाबला करना होगा। तो इस वक्त मेरे अजीज साथियों, जो मकातिब की तालीम है वो फ़र्ज़ ऐन का दर्जा रखती है, लिहाजा हमें अपने नस्लों की फिक्र करने की उनसे ज़्यादा ज़रूरत है कि बातिल हमारे छोटे छोटे बच्चों को निशाना बनाए हुए हैं। हमारे छोटे छोटे बच्चे जो है ना, आने वाला, ये आने वाला मुस्तकबिल है, ये आने वाला फ्यूचर है, ये आने वाला कल है इस मुल्क का, इस मुल्क के ये बड़े जिम्मेदार बनने वाले हैं। तो हमें अपने बच्चों के ईमान को बचाना होगा, हमें अपने बच्चों के यकीन को बचाना होगा, और उसका वाहिद एक रास्ता है कि अपने बच्चों को मकातिब की तालीम से आरास्ता करें। लेकिन इस वक्त हमारे घरों की सूरत हाल हो चुकी है, ये सूरत हाल हो चुकी है। हज़रत मौलाना अली में नदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, और हजरत जी इनामुल हसन रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि इर्तेदाद जो घरों के अंदर आता है, इर्तेदाद वो फौरन नहीं आ जाता, खौली इर्तेदाद, बल्कि इर्तेदाद के तीन दर्जात होते हैं, तीन दर्जा। ये इर्तेदाद आया हुआ है ना, मुस्लिम घराने की बच्चियाँ गैरों के साथ भाग रही, आप सब वाक़े में 20 लाख मुसलमान घराने की बच्चियाँ मुर्तद हो चुकी हैं, जिन्होंने इस्लाम को छोड़ा हुआ है। वजह क्या बनी, बड़ी तालीम के चक्कर में गए, डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, टीचर बनाना है, लेकिन उसको बुनियादी तालीम से हमने आरास्ता नहीं किया, उसको दीन की तालीम से हमने आरास्ता नहीं किया, उसको पर्दे के हुकूक नहीं बताए, माँ बाप के हुकूक नहीं बताए, भाई बहनों के हुकूक नहीं बताए, फिर वो उठकर चली गई गैरों के साथ। आपने उस पर निगाह नहीं रखी, आपने उसको अपनी सिक्योरिटी में नहीं लिया, आपने उसको अपनी निगरानी में नहीं लिया। कोई बाप को फुर्सत नहीं इस बात से कि बच्ची रात के 2 बजे बैठकर ऑनलाइन है क्या कर रही है, व्हाट्सएप पे बैठकर किससे चैटिंग कर रही है, किससे बातें कर रही है, और किसके साथ इश्क लड़ा रही है, किसी को फुर्सत नहीं। बेटी ने मोबाइल मांगा, मोबाइल दिला दिया, बेटी ने चूड़ियाँ मांगी, चूड़ी दिला दी, बेटी ने ड्रेस मांगा, ड्रेस दिला दिया, बेटी ने गाड़ी मांगी, गाड़ी दिला दिया, बच्चे ने ये मांगा वो दिला दिया, हमने हर चीज़ से बच्चों को आरास्ता किया, लेकिन अगर आरास्ता नहीं किया तो इस्लाम और उसकी तालीमात से आरास्ता नहीं किया। हम जिम्मेदार हैं माँ बाप, कोई हदीस आपको ऐसी नहीं मिलेगी कि जिम्मेदारों से पूछा जाएगा, मकातिब के असातिज़ा से पूछा जाएगा कि आपने इन बच्चों को क्या पढ़ाया है। लेकिन हाँ, ये हदीस आपको ज़रूर मिलेगी कि इन बच्चों के माँ बाप से ज़रूर पूछा जाएगा, कल को जहाँ को भी जा रहे होंगे, इसका सबब तुम थे, तुमने इनको तालीम से आरास्ता नहीं किया, तुमने इनको तरबियत नहीं दी थी, तुम जिम्मेदार हो, तुम जिम्मेदार हो। हमारी जिम्मेदारी है कि अपनी बच्ची कहाँ जा रही है, किस रुख पर जा रही है। आप पढ़ाएं ठीक है, बुरी बात नहीं है, जितनी ज़रूरत हो ज़रूरत की तालीम दें, बच्चियों को क्या ज़रूरत है इतनी सारी तालीमात से आरास्ता कराए। फिर वही नतीजा निकलेगा कि वो 25 साल और 30 साल होने पर होने तक पढ़ेगी, और आखिर में किसी के साथ अपनी ज़िंदगी का धन रचाएगी, यही नतीजा आखिर में निकलने वाला है। तो अब आप पूरी निगरानी में रखें, उनको पढ़ाएं, अपने लड़कों को पढ़ाएं, बच्चों को तालीम से आगे बढ़ाएं, डॉक्टर भी बनाएं, इंजीनियर भी बनाएं, टीचर भी बनाएं, प्रोफेसर भी बनाएं, लेकिन साथ साथ कुरान करीम की तालीमात से आरास्ता कराएं। तो हज़रत मौलाना अली में नदवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि इर्तेदाद जो आते हैं, जिसे मैंने बताया कि अभी जो इर्तेदाद है कि इस्लाम को छोड़कर दूसरे मजहब को इख्तियार कर लेना, इसे इर्तेदाद कहा जाता है। और जो मुर्तद हो जाता है इस्लाम के अंदर, उसकी सजा मौत है, मौत। जो इस्लाम को छोड़ दे और इस्लामिक हुकूमत अगर हो, मर्द हो तो उसको मार दिया जाएगा, औरत हो तो उसको कैद कर दिया जाएगा, ये इस्लामी कानून है। तो कहते थे, वो अजीब बात कहते थे कि इर्तेदाद की जो शक्लें, सबसे पहले जो इर्तेदाद आता है वो फिक्री इर्तेदाद आता है, फिक्री इर्तेदाद।
और फिर इर्तेदाद का दूसरा दर्जा होता है वो अमली इर्तेदाद आता है, ज़हनी और फिक्री, उसके बाद अमली इर्तेदाद। फिर इर्तेदाद तीसरे दर्जे का होता है वो कौली इर्तेदाद होता है। फिक्री और अमली इर्तेदाद क्या होता है उसकी मिसाल दिया करते थे हजरत जी मौलाना इनामुल हसन रहमतुल्लाह अलैह। वो ये होता है कि मंडे आता है, पीर का दिन होता है, सुबह 6 बजे माँ उठती है और बड़ी तैयारी के साथ खाना पकाती है, 6:30 बज जाते हैं, बच्चे को उठाती है, बच्चे को तैयार करती है, 7 बजने के करीब होता है, शोहर को तैयार करती है कि उठो बच्चे की बस का टाइम हो रहा है, वो टिफिन तैयार किया गया, बच्चे को पूछा गया कि बेटा होमवर्क किया है या नहीं किया है, क्या लिखने को दिया, क्या याद करने को दिया था, सारा उसको देखा जाता है। उसके बाद बाप से वो नींद में उठ कर जाता है, 7 बजे के जाओ बस स्टॉप पर अपने बच्चे को छोड़ कर आओ, बाप अपने बच्चे की उंगली पकड़कर बच्चे को बस स्टॉप तक ले जाकर छोड़ता है। फिर ऐसे ही मंगल का दिन होता है, यही मामूल होता है, 6 बजे उठे, खाना पकाए, 6:30 बजे बच्चे को तैयार किया, 7 बजे तक बाप के जरिए बस स्टॉप तक बच्चे को छोड़ा। बुध का दिन आया, जुमेरात का दिन आया, जुमा का दिन आया, शनिचर का दिन आया, हफ्ते के दिन तक यही रूटीन होती है, यही मामूल होता है। इतवार का दिन आता है, इतवार का दिन, इतवार के दिन बच्चा नींद से उठता है और कहते हैं कि अम्मा आज हमारा जो मकतब है दोपहर में चलता था वो आज सुबह में होता है, क्योंकि स्कूल को छुट्टी होती है। अमूमन हमारे इलाके के जो मकातिब है दोपहर वालों को सुबह बुला दिया जाता है, आपने देखा होगा। ये कहते हैं अम्मी जान आज दोपहर का स्कूल मकतब हमारा सुबह में ही है, अम्मा मेरा कायदा नज़र नहीं आ रहा है। तो माँ उसी बिस्तर पर पड़े पड़े लेटे लेटे कहती कि बेटा देख कायदा वहाँ फेंका हुआ है, देख तेरी टोपी वहां पड़ी है, देख तेरा इसका वहां कोने में पड़ा हुआ है, ले ले और चला जा। ये ज़हनी और फिक्री इर्तेदाद और अमली इर्तेदाद है जो हमारे घरों में घुस चुका है। हम खुद अपने घरों की सूरत हाल देख ले, क्या हमारे घरों की सूरत हाल नहीं है? क्या किसी बाप को फिक्र है कि अपने बच्चे की उंगली पकड़ कर लाकर मस्जिद तक पहुंचाए? क्या किसी माँ को फिक्र है कि सुबह उठकर बच्चे से कहे कि बेटा मौलाना ने क्या सबक दिया था और क्या पढ़ाया और क्या नहीं पढ़ाया? किसी को फिक्र नहीं, वहां महीने में बराबर पहुंचेंगे, 2 महीने में, 3 महीने में पेरेंट्स मीटिंग के नाम पर बाप खुद पहुंचेगा, माँ को पहुंचेगा कि नहीं जाओ, वहां जाना जरूरी होता है। लेकिन यहाँ किसी को फिक्र नहीं होती कि जाओ बच्चा मकतब में क्या पढ़ रहा है क्या नहीं पढ़ रहा है। फिर वही रोना रोते कि 2 साल हो गए, 3 साल हो गए, अभी तक बच्चे का फायदा खत्म नहीं हुआ, कुरान शुरू नहीं। आपने क्या फिक्र की? 30% असातिज़ा जिम्मेदारा ने मकतब, 30% इनका काम होता है, 30% 30% इनका काम है, 70% आपकी मेहनत होनी चाहिए। पहले के लोग होते थे बच्चों को मगरिब के बाद ईशा के बाद साथ में रात में लेकर बैठते थे, खाना होने के बाद बेटा बताओ मौलाना ने क्या पढ़ाया है, बेटा स्कूल में क्या सबक दिया है, रोजाना का होमवर्क देखा जाता था, उनको तैयार किया जाता था, फिर सुबह बाजाबता स्कूल और मकतब को उसको रवाना किया जाता था। तो मेरे अजीज साथियों हमको बातिल से ज़्यादा फिक्र करने की हमें ज़रूरत है कि बातिल जिस तैयारी के साथ आ रहा है, इर्तेदाद हमारे घरों में दाखिल हो चुका है, हमारी नस्लें ज़हनी तौर पर मुर्तद हो चुकी है। अब बस आखिर का मरहला है कि कौली तौर पर मुर्तद हो जाएंगे, और कौली तौर पर मुर्तद होने का मतलब ये होता है कि कोई अपनी ज़ुबान से कह दे कि मैं इस्लाम धर्म को छोड़ रहा हूँ, मैं ईसाइत को अपनाता हूँ, यहूदियत को अपनाता हूँ या फिर किसी और मजहब को अपनाता हूँ, ये कौली इर्तेदाद होता है। मकातिब की तालीम को बिल्कुल ऐसे ही ना समझें, इसको अहमियत दें। आप ताली एक हाथ से नहीं बजती, ताली बजाने के लिए दूसरा हाथ लगता है, मेहनत एक तरफ से होगी तो कमी बाकी रह जाएंगे, मेहनतें दोनों तरफ से हो। आप खुद अपने बच्चों को मकातिब लाकर छोड़ें, रोजाना रात में आप वक्त दें, आपको फुर्सत है इतनी कि बाहर क्या चल रहा है, अमरीका में क्या हो रहा है, फ्रांस में क्या हो रहा है, शाम और मुल्क में क्या हो रहा है, ये सारी बातें करने की फुर्सत है और उसको मशवरे यहाँ से देते बैठेंगे। लेकिन अगर फुर्सत नहीं है तो अपने बच्चों की फिक्र की फुर्सत नहीं है। हकीकत है, बात हक है, अगर से कि आपको कड़वी लग रही हो लेकिन ये हमारे माशरे की सूरत हाल है। तो अपने बच्चों की दीनी तालीम की फिक्र करें, दुनियावी तालीम से ज़्यादा दीनी तालीम से आरास्ता कराएं, इसका फ़ायदा आपको दुनिया में भी होगा आखिरत में भी होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक मरतबा गुजर रहे थे, कब्र से गुजर हो रहा था तो देखा कि उस कब्र के अंदर मुर्दे को अजाब हो रहा है, तो तकलीफों के अंदर है। फिर कुछ अरसे के बाद वहाँ से दोबारा उस खबर के पास से गुजर हुआ तो देखा कि जो कभी तकालीफ में रहा करता था, जो कभी चीखता और चिल्लाता था, तो आज वो बड़ी आराम की ज़िंदगी खबर के अंदर गुजार रहा है।
ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि या अल्लाह ये क्या माजरा है, कभी मैं यहाँ से गुजरा तो देखा कि बड़ी शिद्दत और तकलीफ की जिंदगी में था, अजाब कब्र इसको हो रहा था, आज यहाँ से गुजर रहा हूँ तो ये बड़ी आराम की नींद यहाँ सो रहा है। अल्लाह ने कहा कि ईसा जब ये घर से निकला था तो जब इसका इंतकाल हुआ था तो इसकी बीवी हमल से थी और उसने नसीहत की थी कि ये पूंजी है, इस पूंजी के जरिए मेरे बच्चे की दीनी तरबियत करना। उसकी माँ ने, उस बच्चे की माँ ने विलादत के बाद उस बच्चे की तरबियत की, यहाँ तक कि जब वो चलने के काबिल हुआ और कुछ बोलने के काबिल हुआ तो उस बच्चे को ले जाकर एक मकतब के मौलाना के पास दाखिला दिलवाया। वहाँ वो बच्चा मकतब में बैठा और उस मकतब में बैठने के बाद उस्ताद ने उसको पढ़ाया, पढ़ो बेटे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस बच्चे ने पढ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसके बच्चे ने मुझे रहमान कहकर पुकारा, मुझको रहीम कहकर पुकारा, मेरी गैरत को जोश आया और मैंने कहा कि जिसका बच्चा मुझे रहमान कहकर पुकारता हो, मुझे रहीम कहकर पुकारता हो, मैं उसके बाप को कैसे अजाब कब्र में मुब्तला करूँ, लिहाजा मैंने उससे अजाब कब्र को हटा लिया। ये तुम्हारा बच्चा बिस्मिल्लाह कहेगा, ये तुम्हारा बच्चा अल्लाह कहेगा, इसके अल्लाह बोलने पर अल्लाह माँ बाप की मग़फ़िरत कर देते, माँ बाप की मग़फ़िरत हो जाती। तो हम जिम्मेदार हैं। हाँ, असातिज़ा जिनके पास पढ़ाया जा रहा है ये नहीं कि वो जिम्मेदार नहीं, कुल्लुकुम राइन वो कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, तुम में हर शख्स जिम्मेदार है। अब उनकी मातहती में जो बच्चे आ गए वो उसके जिम्मेदार हैं, वो पढ़ाएंगे, वो मेहनतें करेंगे, लेकिन जो बच्चे मकतब ही नहीं आते ये किसी मकतब के जिम्मेदार से, किसी मकतब के मुअल्लिम से, किसी सदर मुदर्रिस से नहीं पूछा जाएगा कि आपने फलाने बच्चे की फिक्र क्यों नहीं की। आपको अपने बच्चों की फिक्र करनी होगी, आप खुद अपने बच्चों के जिम्मेदार हैं। कहने वाला भी अमल का मोहताज है, सुनने वाले भी अमल के मोहताज है। अल्लाह ताला आप सबको कहने और सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।